सबसे पहले और सबसे ज़रूरी बात, ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है। मैंने इस प्रोडक्ट को बाय किया फ्लिपकार्ट से जस्ट फॉर ₹358 और ये किसी भी ब्राइड को गिफ्ट देने के लिए या आप अपने यूज़ के लिए ख़रीद सकते हैं। बहुत बढ़िया किट है और इस पे मुझे ब्लू हेवन ने दिए हैं टोटल 11 प्रोडक्ट्स एंड 2 डेज़ डिलीवरी। अमेजिंग। आप भी ऑर्डर करें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें। इस पैक में है आई शेडो, आईलाइनर, काजल, कॉम्पैक्ट, ब्लश, सिंदूर, आईलाइनर, फाउंडेशन, प्राइमर, मस्कारा एंड लिपस्टिक। बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट्स हैं एंड